एक गांव में एक शख्स रहता था उसका नाम अब्दुल रहमान था उसके तीन बेटे थे तीनों अपने वालिद से बहुत मोहब्बत करते थे अब्दुल रहमान भी अपने बेटों से बहुत मोहब्बत करता था एक मर्तबा अब्दुल रहमान अपने तीनों बेटों को बुलाया और उनको एक-एक सेब दिया और कहा कि इस सेब को ऐसी जगह जाकर खाओ जहां तुम्हें कोई न देख रहा हो जो ऐसा करने में कर कामयाब हो गया मैं उसे इनाम दूंगा तीनों बेटे वालिद को अल्लाह हाफिज कहकर और उनसे दुआएं लेकर घर से रवाना हुए दूसरे दिन अब्दुल रहमान ने फिर बेटों को बुलाया और बारी बारी सबसे पूछा सबसे पहले बड़े बेटे अब्दुल्ला से पूछा क्या तुम सेब को ऐसी जगह खाने में कामयाब हो गए जहाँ तुम्हे कोई न देख रहा हो अब्दुल्ला ने जवाब दिया अब्बा जान मैंने वो सेब एक दरख के पीछे जाकर खाया वहाँ मुझे कोई नहीं देख रहा था फिर अब्दुल रहमान ने अपने दूसरे बेटे से पूछा यूसफ तुम बताओ तुमने क्या किया यूसुफ ने कहा अब्बा जान मैंने वो सेब कमरे में बंद होकर अंधेरा करके खाया और मुझे यकीन है की वहाँ मुझे किसी ने नहीं देखा अब्दुल रहमान ने तीसरे बेटे ऐसी पूछा सलीम तुमने क्या किया सलीम ने कहा अबा जान मैंने किताब असमाय हंसना में पड़ा है अल्लाह का एक नाम है अल बसीर हर एक को हर हाल में देखने वाला मैंने बहुत सोचा और तलाश किया लेकिन मुझे कोई ऐसी जगह न मिली जहाँ मेरा अल्लाह मुझे न देख रहा हो अल्लाह तो हर जगह देखते हैं इसलिए मैं ये न खा सका अब्दुल रहमान अपने सबसे छोटे बेटे की अकलमंदी पर बहुत खुश हुआ और उसको इनाम दिया फिर अब्दुल रहमान अपने बेटों से कहा मेरे प्यारे बेटो बेशक अल्लाह हम सब हर वक्त हर जगह देखता है हमारी बातों को सुनता है और जो हमारे दिल में आते हैं उनको भी जानता है अल्लाह की नफरमानी से हर वक्त बचो और अल्लाह के सारे अहकाम पर अमल करो जिस पर अल्लाह तुम ऐसी राजी हो जाएगा और तुम्हें दुनिया में राहत सुकून इतमान नसीब होगा और मरने के बाद हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में दाखिल हो जाओगे जहाँ इंसान जो चाहेगा उसे मिलेगा